यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की गई राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। भारतीय अर्थव्यवस्था में हाल के वर्षों में कई महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिले हैं, जिनमें से एक है महिलाओं की वित्तीय बाजार में बढ़ती भागीदारी विराम। शेयर बाजार में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी एक सकारात्मक बदलाव का संकेत है, जो देश के आर्थिक और सामाजिक परिदृश्य में परिवर्तन को दर्शाता है, विराम। यह बदलाव स्मार्टफोन की व्यापक पहुंच, डिजिटल कारोबार मंचों की सहजता और वित्तीय साक्षरता में तेजी से हो रही वृद्धि के कारण संभव हुआ है, विराम। पहले जहां महिलाएं पारंपरिक बचत साधनों तक ही सीमित थी, वहीं अब वे शेयर बाजार, म्यूचुअल फंड और इक्विटी जैसी निवेश विकल्पों को अपना कर धन संपदा बढ़ाने की दिशा में अहम योगदान दे रही हैं, विराम। इससे न केवल उनकी आर्थिक स्वतंत्रता परिलक्षित होती है, बल्कि वित्तीय समावेशन और समानता की दिशा में भी मजबूत कदम है, विराम। पैरा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के आंकड़ों के अनुसार, भारत में महिला निवेशकों की संख्या 22% से अधिक हो गई है, यह वृद्धि इस बात का प्रमाण है कि महिलाएं अब निवेश के क्षेत्र में सक्रिय रूप से भाग ले रही हैं, विराम। भारतीय स्टेट बैंक की एक रिपोर्ट में भी इस बदलाव की पुष्टि की गई है, विराम। इसमें बताया गया है कि 2021 से हर साल औसतन 3 करोड़ नए डीमैट खाते खोले जा रहे हैं, जिनमें से लगभग हर चौथा खाता महिला निवेशकों के नाम पर है, विराम। यह बदलाव दर्शाता है कि महिलाएं न केवल वित्तीय निर्णय लेने में सक्षम हो रही हैं, बल्कि जोखिम प्रबंधन और धन सृजन में भी बड़ी भूमिका निभा रही हैं, विराम। निवेशकों के पंजीकरण के मामले में महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात और केरल जैसे राज्यों में महिला निवेशकों की हिस्सेदारी 27% तक है, यह वृद्धि केवल महानगरों तक सीमित नहीं है, छोटे शहरों और ग्रामीण इलाकों में भी महिलाएं निवेश के प्रति जागरूक हो रही हैं, विराम। पैरा महिलाओं की वित्तीय स्वायत्तता का प्रमाण हालिया अध्ययनों से पता चलता है, विराम। 47% महिलाएं अपने वित्तीय निर्णय स्वयं ले रही हैं, विराम। इस स्वायत्तता ने म्यूचुअल फंड और इक्विटी में उनकी भागीदारी को और मजबूत किया है, विराम, जो न केवल आर्थिक एवं बल्कि सामाजिक दृष्टि से भी एक बड़ा बदलाव है, विराम। वर्ष 2019 से 2024 के बीच कामकाजी महिलाओं की संख्या में भी जबरदस्त इजाफा हुआ है, विराम, जो महिलाओं के बढ़ते आत्मविश्वास और सशक्तिकरण का परिचायक है, विराम। इस परिवर्तन के पीछे एक प्रमुख कारण उच्च शिक्षा में महिलाओं की बढ़ोतरी भागीदारी है, विराम। पैरा राष्ट्रीय शिक्षा नीति और डिजिटल साक्षरता अभियानों ने महिलाओं को आधुनिक कौशल से लैस किया है, विराम, जिससे वे अधिक आत्मनिर्भर बनी और वित्तीय निर्णय लेने में सक्षम हो पाई हैं, विराम। महिलाओं की बढ़ती वित्तीय भागीदारी का प्रभाव ग्रामीण इलाकों में भी देखा जा सकता है, विराम। डिजिटल तकनीक और ऑनलाइन निवेश मंचों की सुलभता ने महिलाओं के लिए शेयर बाजार में प्रवेश को आसान बना दिया है, विराम। साथ ही, पिछले कुछ वर्षों में सरकार और निजी संस्थानों द्वारा वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा
देने के लिए चलाए गए अभियानों ने भी महिलाओं को आर्थिक निर्णय लेने में अधिक सक्षम बनाया है। विराम। इस बदलाव के संदर्भ में नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस का कथन उल्लेखनीय है, गरीबी इतिहास के संग्रहालय का हिस्सा बन सकती है, यदि महिलाओं को वित्तीय रूप से सशक्त बनाया जाए। विराम। महिलाओं की बढ़ती आर्थिक भूमिका इस विचार को साकार करने की दिशा में एक मजबूत कदम है। विराम। महिलाओं का वित्तीय समावेशन देश की आर्थिक प्रगति के लिए एक महत्वपूर्ण कारक बन गया है। विराम। बैंकिंग और अन्य संगठित वित्तीय क्षेत्रों में उनकी सक्रिय भागीदारी से न केवल पारिवारिक बचत दर में वृद्धि हुई है, बल्कि यह विविध और स्थिर निवेश के अवसरों को भी बढ़ावा देता है। विराम। पहले महिलाएं वित्तीय फैसलों में झिझकती थी, पर अब वे निवेश के विभिन्न साधनों से अपने धन को बढ़ाने में सक्रियता दिखा रही हैं। विराम। पैरा। माइक्रो फाइनेंस संस्थान के आंकड़े बताते हैं कि महिलाएं अपनी निवेश योग्य संपत्ति का लगभग 51% फिक्स्ड डिपॉजिट और बचत खातों में रखती हैं, जबकि सोना और जमीन जायदाद जैसे सुरक्षित निवेश विकल्पों में भी उनकी मजबूत उपस्थिति है। विराम। हालांकि, अब वे दीर्घकालिक लाभ को पहचानते हुए इक्विटी निवेश की ओर भी आकर्षित हो रही हैं। विराम। यह प्रवृत्ति न केवल उनके व्यक्तिगत सशक्तिकरण के लिए, बल्कि देश के समग्र आर्थिक विकास के लिए भी लाभकारी है। विराम। पैरा। विडंबना है कि देश में एक प्रमुख चुनौती कार्यस्थल पर वेतन असमानता की है। विराम। भारत में महिलाओं को पुरुषों की तुलना में औसतन 19% कम वेतन मिलता है, जिससे उनकी निवेश योग्य धन की मात्रा सीमित हो जाती है। विराम। इसके अतिरिक्त, पारंपरिक मानसिकता के कारण महिलाओं को उच्च जोखिम वाले निवेश से दूर रहने की सलाह दी जाती है, जिससे वे अपेक्षाकृत सुरक्षित, लेकिन कम लाभ देने वाले विकल्पों तक सीमित रह जाती हैं। विराम। अब समय आ गया है कि महिलाओं की वित्तीय साक्षरता को और अधिक बढ़ावा दिया जाए और उन्हें निवेश के उन्नत विकल्पों के बारे में जागरूक किया जाए। विराम। पैरा। सरकार और निजी क्षेत्रों को मिलकर ऐसी पहल करनी चाहिए, जिससे महिलाओं को आर्थिक रूप से अधिक स्वतंत्र बनाया जा सके। विराम। स्वयं सहायता समूहों, माइक्रो फाइनेंस और डिजिटल वित्तीय प्रशिक्षण कार्यक्रमों के माध्यम से महिलाओं को सही निवेश रणनीतियों की जानकारी दी जाए। विराम। पैरा। महिलाओं की वित्तीय स्वतंत्रता केवल उनकी व्यक्तिगत समृद्धि तक सीमित नहीं है, बल्कि यह समग्र आर्थिक विकास में भी योगदान दे रही है। विराम। जब महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त होती हैं, तो वे न केवल अपने परिवार की आर्थिक स्थिति को मजबूत करती, बल्कि समाज में भी एक सकारात्मक बदलाव लाने में सक्षम होती हैं। विराम। यदि महिलाओं को सही वित्तीय जानकारी मिलती है, तो वे अधिक प्रभावी निवेशक बन सकती हैं और भारत की अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयों तक ले जा सकती है। विराम। यह व्यक्तिगत या पारिवारिक स्तर पर ही नहीं, राष्ट्रीय विकास के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। विराम। अब समय आ गया है कि महिलाएं इस आर्थिक स्वतंत्रता के अवसर का अधिक से अधिक लाभ उठाए और अपने निवेश के फैसलों
में आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़े विराम। उनके इस योगदान से न केवल उनकी अपनी स्थिति सशक्त होगी कौमा बल्कि इससे समाज और राष्ट्र के विकास की नई राहें भी खुलेंगी विराम। भारत एक समावेशी और स्थिर अर्थव्यवस्था की ओर अग्रसर होगा विराम समाप्त।